हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन। अनबॉक्सिंग करते हैं शॉप्सी के 1 रुपीज़ के पार्सल की। आप देख सकते हो प्राइस 1 रुपीज़ है। ये था मंगलसूत्र, गोल्ड अलोए वाला मंगलसूत्र। मैंने इसको शॉप्सी में से ऐप से लिया था। अब इसका प्राइस 95 रुपीज़ है। चलिए देखते हैं कैसा प्रोडक्ट मिलता है, क्या कुछ सी होता है। ये बहुत ही प्यारा सा छोटू सा मंगलसूत्र है। अब 1 रुपये में आप किसी से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, बट मैंने उसे 1 भी रुपया नहीं दिया। वो खुद हंस रहा था डिलीवरी बॉय कि तब 1 रुपये में क्या है इतने छोटे से पैकेट में। ये लॉन्ग नहीं है, शॉर्ट है, मतलब आज के ट्रेंड में जो चल रहा है वही है। मुझे बहुत पसंद आया। ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बाय बाय।